अब्बू रे नागू क्या हो रे बादल इतना काला है। बरसात माहौल से पड़ता नहीं रहे जाएंगे चल रहे है बरसात नहीं क्या नहीं गच्छो भाई। अरे देख रहे तू क्या हो रे बरसात नहीं कहता माहौल से नहीं बादल ऊपर। ये बात मैं बचपन से देखता हूँ बरसात पड़ता नहीं भाई टेंशन मत लो। रे घर के अर्जेंट काम है जाएंगे चल रहे अब गच्छो भाई हवा का बात सुनको बोलता मैं बरसात पड़ता क्या नहीं की तो टेंशन मत लो मुझे मानो ना बरसात पड़ता नहीं।